ये देखिए लहसुन की बुआई हो रही है। अब मुझे देखना है कि लहसुन कितने दिन में होता है और कैसे होता है। मेरी धनिया तो बहुत अच्छी, इसको मैंने बोया था, ये हरियाली। अब देखते हैं हमारे पति इसको बो रहे हैं कितना होता है। उग जाएगा ना? आपको बोने नहीं आ रहा है? अच्छा क्या?